हे हेलो। मैं इस कीबोर्ड पे ये थर्ड वीडियो बना रहा हूँ। जैसा कि मैंने पहले वीडियो में बताया था कि मैंने कीबोर्ड की एलईडीज़ निकाली थी और ये चल गया था। सेकंड वीडियो में मैंने ये नया कीबोर्ड है, दूसरा है, तो मुझे लग रहा था इम्प्रूव किया, लेकिन अगेन ये मॉइस्चर की वजह से हो रहा था। और अभी अगर देखोगे ये ऑल की एलईडी ऑन है और ये फ्लिकरिंग वगैरह तो कैमरा की वजह से हो रहा है। तो अगर देखोगे ना तो यहाँ पे कुछ एलईडीज जल ही नहीं रही, ये कभी नहीं जल रही, मतलब किसी भी मोड में नहीं जल रही। और मैं अगर ये ऑफ भी कर दूँ तभी भी ये देखो कुछ कुछ एलईडी में अभी भी हल्का हल्का आ रहा है। ऑल ऑफ पे भी और ऑल ऑन पे कुछ तो जल नहीं रहे। तो और जहाँ जहाँ एलईडी नहीं जल रही उसी के बटन के रो में या कॉलम में मुझे प्रॉब्लम आ रही है। तो मैंने पिछली बार जो किया था उसमें बहुत लोग बोल रहे थे ये वर्क नहीं कर रहा है वर्क। तो अभी मुझे क्रेडिट पे पोस्ट मिला है, 2 साल पुराना है, MK इंडिया पे है, जिथिंज जॉनसन का। इसका मैं URL दे दूँगा। इस बंदे को सेम प्रॉब्लम थी, इसने सारी एलईडी निकाल दी, सारी एलईडी। और नीचे जाएंगे तो इसमें किसी ने पूछा भी कि खाली फॉल्टी वालों को क्यों नहीं निकाला, तो बोला कि फॉल्टी वाले निकालने पे भी कुछ में प्रॉब्लम थे और कुछ में चल रहा था, तो इसने सारी निकाल दी। और यहाँ एक बंदे ने पूछा कि साइज़ क्या है एलईडी का, तो मैं भी सोच रहा हूँ कि मोस्ट ऑफ एलईडी इसमें से निकाल दूँगा मैं, और फिर पता चल जाएगा। और बाद में मैं इसकी क्या बोलते हैं वो, इसके रेजिस्टेंस वगैरह भी निकाल के बताता हूँ एलईडीज़ का, ताकि मैं सोचूंगा कि सेम एलईडीज़ ऑर्डर करके वापस इसमें लगा दिया जाए, तो क्या पता अपना बैकलाइट भी मिल जाएगा और साथ में वर्किंग कीबोर्ड भी हो जाएगा। क्योंकि देखो कीबोर्ड तो भाई अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, स्विच का भी प्रॉब्लम नहीं है, पर ये लोग ने क्या वायरिंग की है कि एलईडी में प्रॉब्लम आता है, वो भी मॉइस्चर की वजह से। उस बार भी मुझे बारिश में ही प्रॉब्लम हुआ था। और भी है, अभी तो ये कंटिन्यू हो गया है अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पे, पर भाई मत लेना, कीबोर्ड मत लेना ये वाला।